Good evening, ladies and gentlemen. On behalf of Brendan Pharmaceuticals, I, Ashwin Kotamkar, welcome you all for this webinar of today, that is Psychological Immunity in Children by Adolescent Health Academy, Gwalior. To discuss psychological immunity in children, today we have with us eminent pediatricians from Gwalior, Dr. Rashmi Gupta, Dr. Ashok Banga, and Dr. Praveen Mittal. I welcome you all the panelists for this program, Psychological Immunity in Children. Dr. Rashmi Gupta is a consultant pediatrician and director at Vatsalya Hospital Mishti Foundation, resident AHA Gwalior. Dr. Ashok Banga is consultant pediatrician. He is director at Chirayu Hospital, Gwalior, and national treasurer, IAP AHA. And Dr. Praveen Mittal is consultant pediatrician, also adolescent expert, and director at Mittal Clinic, immediate past president at AHA Gwalior. Dr. Rashmi Gupta would speak on stress-related diseases, why and what. Topic of Dr. Ashok Banga is immunization practices, and Dr. Praveen Mittal will enlighten us today on meditation practices. Now, I kindly request Dr. Rashmi Gupta to please share her presentation with us. Ma'am, can you please unmute yourself? Yeah, I'm not able to share because it's saying that you cannot start screen share while the participants are sharing. It's saying like this. No, I've stopped sharing. Now you can share, ma'am. Please unmute yourself, Dr. Rashmi. Please unmute yourself. Please unmute Dr. Rashmi. Can you hear my voice? Yes, ma'am. Know that stress and psychological diseases and ill-being is a major public health problem, and children's are no exception. The WHO in his studies have shown that every fourth family has got one person of mental illness, and in latest study they have shown that which they studied between 8 years and 17 years that 14% of them were mentally sick. And in 2001, they did one study and they said that after 4-5 years, every fourth person is going to be mentally sick. See the burden of mental illness. And these mental illness, it not only affects the psychosocial well-being, but also affects the immune system of our body and makes us prone to the diseases. Now I will speak under this heading, definition of psychoimmunology, stress and what are the stress and stressors, and the overview of immune system and HPA axis. And I will also tell you link between stress and immune response and what are stress related diseases. Now let us start with a case. A Ritesh, 17-year-old boy who had attended a birthday party on 18th March,
had recurrent cough and cold with pain in abdomen. There is no history of contact with travel related to COVID-19 outbreak. His parent also expressed concern over his sadness and loss of interest in studies. He was afebrile on home remedies when he visited my clinic on 28th March. After 1 month of this disease, he visited my clinic. Now, what is definition of psychoimmunology? Psychoimmunology is a discipline that studies the relationship between psychological states, that is psychological well-being and psychological ill-being, and immune response. This is stated in Mosby's Medical Dictionary, 8th edition. Now, what is stress? It is simply a reaction to the stimulus which disturbs physical and mental equilibrium. It is a stressful condition which can trigger the fight and flight response. According to Hans Selye, he was the first person to describe stress. In 1926, he described stress as physiological response of the body to the external stressors. Now, what are the types of stressors? This was shown, this was demonstrated by Eliel and Istorfer, that stress is either of acute type, which is time limited, it can extend from minutes to the hours. And like you are suddenly invited for the public speaking and you have that goosebumps, that is acute stress. And either when you have a pinprick or something pricks in your hand, then also you're stressed. That is also a type of acute stress. Or you see a thief when you enter your room, you see a thief in your house. That is also a type of acute stress. And the response is fight and flight response. And the long lasting stress is like that. It lasts from weeks to years and years. This happens because of family discord, which happens in a family where we are staying, where the adolescent or a person is staying, the parents and the grandparents, they keep on fighting, which affects the other persons living in this family. And the person who is taking care of elderly person suffering from chronic diseases. So this affects like a person, an adolescent or a mother who is taking care of mother-in-law who is suffering for Alzheimer's disease for long or some other diseases, then this they also experience stress. And then post-traumatic stress disorder. This is very important part of chronic disease disorder, because this is happens when a sadful, a wrong, a bad event occurs in the family or with the near ones or in the circumstances. This affects the person and he lands up in post-traumatic stress disorder. Now let us understand the overview of immune system. Immune system is like a defense system of our body, of our country. And it is a defense system of our country. It works as if our defense system is working in the country. It's a biological structure which functions to protect against diseases. To function properly, it should be able to differentiate various pathogens like virus, bacteria, and worms. It should also be able to differentiate pathogen from healthy tissue. It also helps to coordinate body response to physical injuries. Jaise ki आप हमारे साथ बहुत सारे नॉन मेडिकल लोग भी हैं, उनको हम यही समझाना चाहेंगे, जैसे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, हमारे जो बॉर्डर पे हैं, वो सबसे पहले क्या करते हैं, वो उनको आना चाहिए कि अपने देश की सुरक्षा कैसे की जाए. और फिर उनको ये पहचान होना चाहिए कि वेदर द पैथोजन दैट द टेररिस्ट और सम अदर पर्सन हु इज अटैकिंग इज फ्रॉम चाइना or from Pakistan, or is an internal terrorist. So he should know the difference between different persons. So our immune system also should know the difference between virus, bacteria, and worms. And it should also be able to differentiate pathogen from healthy tissues. It means ki aapko ye pata hona chahiye, the defense persons ko ye pata hona chahiye ki which is healthy and non-healthy tissue. कहीं सिविलियन को मानने ना लगे. इसलिए हमारे इम्यून सिस्टम शुड बी सच दैट इट शुड बी एबल टू डिफरेंशिएट बिटवीन पैथोजन एंड हेल्दी टिश्यूज. एंड इट आल्सो हेल्प्स टू कोऑर्डिनेट बॉडी रिस्पांस टू फिजिकल इंजरीज. देयरफॉर इट इज क्रिटिकल फॉर ह्यूमन हेल्थ एंड वेलबींग. अ डिस्टर्ब्ड इम्यून सिस्टम कुड कॉज इलनेस एंड डेथ.
Now let us understand dynamic of immune system. The immune system is composed of first line defense and second line defense. As in our defense system, the first, when a pathogen attacks our body, first thing it lies on physical barrier, that is skin or mucous membrane. Skin is the upper lining of the body, and mucous membranes means it's the lining of lung tissue and GIT and other systems. So first of all, the pathogen tries to cross those, have to face those skin and mucous membrane as a barrier. And if it fails, you can see in this that it travels inside, and then this immune system is stimulated, and this stimulation causes secretion of neutrophils and monocytes there in macrophages. Neutrophils and monocytes are found in bloodstream, which in turn secretes this cytokines, which are responsible for the other action. And this cytokine, what it does, it does calls of call it, it invites other immune cells to come there and attack this this pathogen. See, this is the pathogen, or usko khatam karne ki koshish karte hain ye. So isme natural killer cells, this cytokines, which is the most important unit of immune system, this invites natural killer cells and other cells to destroy this pathogen. Ab ye jo natural killer cells hota hai, in non specific one, ye jo natural killer, this only kills, it will kill anyone which is foreign, any tissue which is not related to our body, to that person it will kill. So it doesn't differentiate between virus, bacteria, anything. So aur isse bhi paar ho jaye ye pathogen, then they reach to the low area, that is specific defense, and here the lymphocytes are present, which specifically kills these specific for this virus and pathogen, and both system work together to prevent foreign organism to enter and destroy. Even if they enter, they are destroyed by the second line defense of lymphocytes, which are B cells and T cells. Now this immune system has got two pathways which are interconnected, and one is non-specific, I have already told, which is innate, and other one is specific, which is acquired or adaptive. The non-specific ones mein itne sare elements hote hain, is humoral or cellular, aur ye sab jo hote hain specific wale, jo ye, these are non-specific, they don't recognize, they don't differentiate between virus, bacteria or other organism. So but the specific one acts specifically against those bacteria and virus, and they all act through cytokines, which is the small molecule of protein, which is the actor, director and whole everything of immune system. Now this is the structure of immune system. We will not go in detail of this. These are the lymphoid glands, and these are the white blood cells, which are responsible for the immune system. Now let us know the dynamics of stress. See, Sigmund Freud and Carl Jung, they were father of psychology and modern psychology in early 19th century, and had insight of immunology at that time only. And according to them, the immune cells have different personalities just as humans. They said the extrovert personality is related to innate immune cells, and introvert personality is related to adaptive immune cells. And Steve Cole and colleague, in their groundbreaking study on Big Five personality traits, stated lower traits have evidence of reduced expression of pro-inflammatory cells. They have lower level of CRP, and they have unique pattern of gene expression. They have demonstrated all this in blood, see, and saliva of the person. Now let us know the overview of biological pathway of stress. See, biological pathway of stress mainly acts through two pathways. One is sympathetic pathway, the other is HPA axis. When the stress is there, the sympathetic nervous system is stimulated, and in the brain, through amygdala, it stimulates adrenal medulla, which lies above the kidney, and where it secretes adrenaline and noradrenaline.
And this noradrenaline and adrenaline are responsible for the flight and fight. It's a protective. It carries a protective function to the body. What happens when adrenaline and noradrenaline are secreted? There is increased blood flow to the vital organs, and there is dilatation of pupil so that light enters the pupil, and the person can see in the. जब बच्चा कोई डर जाता है या आदमी कोई डर जाता है तो क्या होता है, हार्ट रेट इंक्रीज हो जाती है, ब्लड फ्लो इंक्रीज हो जाता है. ब्लड फ्लो इस तरह से इंक्रीज होता है कि जो वाइटल ऑर्गन्स हैं जैसे हार्ट, ब्रेन और लंग, इनको ब्लड पहुंचेगा. एंड देन देयर इज आल्सो कंस्ट्रिक्शन ऑफ वेसल्स इन द गैस्ट्रो इंटरस्टिशियल ट्रैक्ट, सो दैट व्हाट हैपेंस दैट देयर इज लेस फ्लो टू द GI tract. And one more action of adrenaline and noradrenaline is that it has got an inflammatory property also. So it enhances inflammation also, this adrenaline and noradrenaline. Now the other pathway is HPA axis, through when the brain is stimulated, the hypothalamus is stimulated, and then hypothalamus releases corticotropin, hormone, and which in turn stimulates anterior pituitary, and then through the bloodstream adrenocorticotropin hormone reaches the adrenocortex, and this secretes cortisol, which is responsible to reserve the glucose in the body. It acts on the muscle proteins, and it through gluconeogenesis, it makes glucose, which is necessary for the body to fight against those stressors. Now, there are certain theories. There are certain theories suggesting link between stress and immune system. The first theory, which was given by Hans Selye, who was an endocrinologist, he was the first person to provide model in favor of link between stress and immune system. He postulated stress globally suppresses immune system, and his theory was called general adaptation syndrome. There were three stages in response to stress. First was alarm stage, that body prepares for fight and flight in response to threat. Close. And then what happens? आप समझ लीजिए, जैसे ही आपके घर में कोई दुश्मन घुसता है तो सबसे पहले क्या करते हो आप देखते हो डोर पे, तो आप अपने को प्रिपेयर करते हो उसके लिए कि है ना, पैथोजन हैज एंटर्ड इन द होम और इन योर बॉडी. देन व्हाट यू डू, देन यू रेजिस्ट टू दोस थीफ. इफ इट इज अ थीफ, यू रेजिस्ट अगेंस्ट दैट. सिमिलरली हैपेंस इन द बॉडी. Body channelizes all resources by secreting hormones and blood sugar to sustain the energy to fight. And then वो जैसे चोर से या थीफ से हम लोग लड़ते रहते हैं कि है ना कि ये किसी भी तरह से हमें नुकसान नहीं पहुंचा, इस तरह से that is the resistance phase which happens in our body. And after that we are exhausted. In this stage we are overcome by the thief. Sometimes it happens. And this stage body depletes all reserve energy and immunity, due to which either one fails, falls ill, or dies. This happens when the person is stressed. In normal condition, he could have overpowered the thief. And this is a curve which shows the same thing: alarm reaction and the stage of resistance and the stage of exhaustion. Now the theory number two, which suppose the link between stress and immune system. The term psychoneuroimmunology was coined by Robert Ada, which in case psych, neuro means nervous system, and immunology. Ada coined hypothesized that immune system could be classically conditioned. They did an experiment on rat. They fed rat with saccharin, and at the same time they injected drug causing gastric upset and suppression of immune system. So because these rats were having pain in abdomen and there was suppression of immune system, they started avoiding eating this saccharin. But later on, they were forced to eat saccharin, but they were not given injections which caused gastric upset and suppression of immune system. Still, many rats started falling sick and dying. This experiment indicated signals from the nervous system can affect immune system.
because here, see, without an injection also, there is a, because of saccharin only, they started falling ill and dying. In normal conditions, saccharin will not do this. Now, the third theory is anti-inflammatory, depends upon the level of cortisol. The cortisol is a quintessential drug for the hormone for the body. These are hormones, and this has got bi-directional communication between HPXN and immune system. Here you can see the cortisol, which is secreted, which conserves energy in the body to fight stressors, and at the same time it acts as a negative feedback for the immune system. Here you can see it suppresses the immune system. And here also it exerts negative feedback on CRH and anterior pituitary. This complex regulatory interaction between HPAXN and inflammatory network is responsible for the suppression of immunity in the body. Now, these are the stress hormones, neuropeptide Y, cortisol, epinephrine, and norepinephrine, which alters the function of inflammatory cells. And there are growth hormone, prolactin, naturopase, beta, which attaches to the receptor of WBC and modulates its action. Here, it is the same thing, the brain, it is activated by the sympathetic nervous system. And then here, it is through HPAXN, it activates to produce cortisol. Now, the dysregulated cortisol response is responsible for high cortisol level, which is found in acute stresses, which impairs body ability to control inflammation. It decreases WBC in blood and its production. It decreases leukocytes in lymphocytes. It prompts alarm and resistance phase, which was seen in first one, the global adaptation syndrome, which was seen in the first theory by the Hansen. And the low level of cortisol, which occurs in chronic stresses, flattens the viral invasion, prompts autoimmune disorder. And this is the exhaustive phase. See this diurnal variation of cortisol, there is fall in nighttime, but this is flattened in the exhaustive phase. Now, this regulated cytokine response is also there. You have must heard of cytokine storm in COVID-19. Cytokines are small protein molecules. I have already told you cytokine is the main actor and director in the immune system. And it initiates call of action. And this call of action, when see, you can see in the mild COVID infection, there is few cytokines. And but in the later stage, this cytokines, this invites other immune cells, multiple immune cells, they aggregate, covers this. See here, you can see this is COVID-19, and this is storm of, immune cells, cytokines, interleukins, and natural killers, TNF, all are surrounding this virus. And sometimes body is not able to take up these so much of immune response, and which becomes deadly in elderly. You can see it is deadly in elderly and in persons who are suffering from chronic diseases, in smokers, and when there is high cortisol level in blood, which is seen in stress situation. So if a person is stressed, he may be more prone to the COVID-19 infection and its deadly outcome. Stress-related diseases are the delayed wound, disrupt production of pro-inflammatory cytokines and chemokines essential for the wound healing. Like dermal wound and burns, it is delayed. Surgical complication that like post-operative pain and permanent disfigurement occurs because of delayed wound healing. And there is delayed in delayed wound healing in coronary bypass surgery and in gastric bypass surgery also. There is increased stay in the hospital. And this delayed wound healing makes the person prone to all sort of bacteria and other infections. Now the infectious diseases also occurs in stressed person. The stress reduces both cell-mediated and humoral immunity, which is found in common cold. Common cold is common in stressed person. Herpes virus simplex, cytomegalo, varicella zoster, Epstein virus, HIV. And there is decreased response to vaccination also.
And these have been studied by so many scientists, and this in childhood adversity, anxiety, exam stress, perceived discrimination, with that is gender biases, and PTSD, they have seen the both self-mediated and humoral immunity is reduced, and they are more prone to the flu and other viral reaction infection. And so there is delayed in action vaccination. The response to vaccination is also reduce, and these person, the stress person, through neural activation of corticotropin releasing hormone, mast cells, histamine axis, stress influences the onset and course of autoimmune and allergic disorders. They are more prone to allergic disorder. They are more prone to asthma because of constriction of bronchioles due to histamine, and they are more prone to ulcerative colitis and irritable bowel syndrome, irritable syndrome. Due to dysregulated immune cell marker IL-6, CRP, and 1L-beta, and there is dysregulated adipokines function, these patients, these persons are the who are stressed are more prone to atherosclerosis, coronary artery diseases, type 2 diabetes mellitus, type 1 diabetes in childhood, type 2M diabetes and obesity in adolescent and young adults, and hypertension. 80% of adult chronic diseases have onset in childhood. These stressed persons are more prone to the cancer also. And they have demonstrated, these cancer patients have demonstrated abuse, a history of abuse in childhood and major life event in adulthood had poor impact on treatment of cancer. This has been studied and demonstrated. And then aging. See, this is aging. Stress hastens declining T cell function, which is feature of immunosense. Immunosense means loss of immune function with age. What happens with the age, the telomere length is maximum at the birth, and it reduces as the age advances. Here you can see that this is telomere tip, which has been decreased with age. And it has been seen that stress enhances the telomere shortening. It hastens the telomere early. It hastens the telomere shortening. So the aging process is hastened. The stressed person become aged more early. Now, psychosocial experiences like family discord, parent separation, food deprivation, unhealthy behaviors, physical abuse, mental abuse, sexual abuse, and low birth weight, they are all related with the low immunity in the body. The half of mental illness begins by the age of 14 years, which is just now depicted by the WHO in a magazine on 2018. They are more prone to chronic diseases in adulthood. This regulated immune function has been demonstrated in these children which have experienced adversity. Now, what happened to Ritesh? He was stressed because of fear of corona and loneliness. The details with the case which we had started, he was stressed because of fear of corona and loneliness. His immune system was compromised, and he was having recurrent cough and cold, which I have told you that because of low immunity, they are prone to flu infection. And then he is not able to concentrate in studies. And so because of loss of concentration, he has got low scholastic performance. His self-esteem is lowered. And the main thing is lack of family support. Since 1 month, he was having this problem, but family didn't take notice of it. And they came after 1 month to the doctor. And this leads to deleterious effect on health, and vicious circles may set up. Future of country rests on shoulder of our children, and about 20% of our population are adolescent. If you're not going to take care of our adolescent, then what is going to happen? You can see that, because they are futures and we need to take care of themselves. Now, what are the key notes? Stress has significant impact on disease progression. This happens due to complex interplay between immune system and hypothalamic pituitary adrenal axis. Fetal malnutrition leads to adult chronic disease, which is due to suffering of mother physically and mentally during pregnancy. 80% of chronic adult disease has onset in childhood and is related to child psychological well-being or ill-being. These disease, and the irony is that these diseases are preventable,
And if policymakers of our country and stakeholders invest wisely on physical and mental, social and spiritual health of children, adolescents and adults, see, our country will grow to a fruitful condition and it can rule whole world because we have the highest number of adolescents in our country. Thank you for patience hearing. Thank you so much, ma'am, for your talk today on this very good topic, that is stress-related diseases, why and what. There are certain questions from the audience which I would like to take to you. So there is one question. A lot of people are asking this one question. That is, how to enhance psychological immunity in children? See, first of all, it is stress related, isn't it? So yeah. You have to keep them stress free. And these stressors, what are the stressors for the children? First, it is parental expectation. The family is the family, community and the friends. These are the persons who can support that person or child. So you have to, your family should have a good rapport. They should not be fighting in front of them. And, you know, there should not be much expectations from them. You know, now they expect a lot from the children. Just all children are unique. They have different capabilities and they can do well when their capabilities are recognized and nurtured. So please don't. The family can do wonder. Family and the friends. These are the two main things which can keep the child stress-free. This is the thing. Okay. Anything else? Yeah, thank you so much, ma'am. There is one question. That is, how stress can impact musculoskeletal disorders? Stress can impact musculoskeletal because, you know, the HPA axis, you have heard about HPA axis, no? Yeah. See, what happens, what is the role of cortisol? It breaks protein from the muscle, isn't it? And forms glucose. The muscle is weakened. Finally, if the cortisol level rises because of stress, the muscles will be weakened more because what is the role of cortisol? It conserves energy for the body, for the fight and flight. Anyhow, it conserves energy. It, sare jo sharir ke jitne bhi sources hote hai na, wo is fight or flight ke liye lagate hai. Mane they channelize all the energy and sources towards heart, brain and lungs. So the vital organs should be good shape. And that's why what happens. So it has been seen in studies, this complement system and this immune cells and innate immune cells, the cytokines, they all are reducing these patients who are suffering from musculoskeletal and are stressed, especially the PTSDs. Okay, thank you so much, ma'am. Now I would like to ask question to Dr. Ashok. So Dr. Ashok Banga, yes. What are the chances that corona vaccine can be developed? There are very high chances and whole of the world is waiting for corona vaccine to come into the market. Yeah. Every day on different social platforms, people are asking when is this vaccine coming, which country is bringing this vaccine first, which company will be first to bring this vaccine. Yes. Actually, this is for the first time in the history of vaccines that public is waiting for the invention of vaccine. Otherwise, the vaccine manufacturers used to push the vaccine for many years and then it was popularized. So then more than 100 companies are working. Approximately 120 companies in the world are working to develop this vaccine. So this will come. Time we cannot say, it may take 6 months or a year, but it's in the process and on a very fast plane. Thank you, sir. There is another question. Daughter is of 9.5 years.
She has received all vaccines till 5 years of age. Does she need any more vaccines now? Yeah, it's a good question. See, what happens, most of the people give initial vaccines properly. Yeah. And once that is done, and when there is a long gap, they forget to give other vaccines. Actually, first year mein, 1.5 months ke baad mein, logon ko badi jaldi jaldi ek mahine se aake vaccine lagwani hoti hai. Yeah. बहुत सारे वैक्सीन कवर हो जाते हैं 5-in-1, 6-in-1 कहीं 2-in-1, 3-in-1 तो उनको लगता है कि ये बहुत सारे वैक्सीन है ऑलमोस्ट हो गया एक साल होने के बाद फिर याद दिलाना होता है कि दूसरे साल में भी कुछ वैक्सीन हैं जो लगाने हैं और दूसरे और पांचवें साल के बीच में फिर गैप आता है तो फिर लोग भूलने लगते हैं फिर पांचवें साल में वैक्सीन होता है एंड मोस्ट ऑफ द पीपल थिंक दैट दिस इज द एंड आफ्टर 5 days इज नो वैक्सीनेशन बट दैट इज नॉट ट्रू On 10th year, there's a cutoff. Broadly speaking, at 10 years, yes. फिर से हमें बूस्ट अप करना होता है और कुछ नई वैक्सीन से जो लगाने होते हैं तो हम तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं एक तो जो इसेंशियल है सबको लगाना चाहिए वो है टीडैप जिसमें टिटनस डिप्थीरिया और हुपिंग कफ तीन चीजों के लिए बूस्टर डोज होता है जो हम पहले दे चुके हैं उसका बूस्टर डोज क्योंकि इतने सालों में उसकी इम्यूनिटी थोड़ी थोड़ी करते करते घट गई होती है और वो पेशेंट वो एडोलेसेंट वो बच्चा जब स्कूल में जाता है और इतने लोगों को एक्सपोज होता है तो उस फिर रिस्क पर होता है yes. तो वो वैक्सीन तो सभी को लगाना चाहिए वो आपकी बेटी को भी लगाना चाहिए बेटी है तो उसके लिए सर्वाइकल कैंसर वैक्सीन वो एक इम्पॉर्टेंट चीज है जो कुछ लोग लगाते हैं और कुछ लोग उसके बारे में नहीं जानते हैं एक वैक्सीन जो कैंसर के अगेंस्ट काम करता है जो कैंसर से प्रिवेंट करता है बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है वो बेटी को 9 साल के होने के बाद में आप लगा सकते हो और जल्दी लगाने का एक फायदा है कि वो जल्दी सुरक्षा देता है ये दूसरी बात 9 से 14 साल तक लगाने में सिर्फ 2 डोज लगते हैं और 15 के बाद अगर लगाया तो 3 डोज लगते हैं तो आप एक इंजेक्शन और उसकी कॉस्ट दोनों बचा रहे हो अगर टाइमली लगाते हो इसके अलावा जो वैक्सीन यदि पहले लगे नहीं है छूट गए हैं या आपको लगता है कि इनकम्प्लीट थे या आपको याद नहीं है आपके पास रिकॉर्ड नहीं है तो उनको फिर रिपीट करना है उसे बोलते हैं हम कैचअप वैक्सीनेशन तो मैं नहीं जानता कि आपकी बेटी को सारे वैक्सीन लगे पर मैं सिर्फ एक बार आपको नाम गिना देता हूं जो आप देख सकते हो कि लगे कि नहीं हेपेटाइटिस ए हेपेटाइटिस बी MMR चिकन पॉक्स टाइफॉइड ये सारे वैक्सीन अगर पहले लगे हैं तो बहुत अच्छी बात है अगर नहीं लगे हैं तो उनको अब लगाना है ये कैचअप वैक्सीनेशन बोलते हैं और कुछ स्पेशल कंडीशंस होते हैं उनमें कुछ और वैक्सीन लगाने होते हैं जैसे इन्फ्लुएंजा तो आइडियली तो इन्फ्लुएंजा सभी को लगाना चाहिए लेकिन अगर नहीं भी लगाया है तो कुछ कंडीशंस में जो जिनको रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन या हार्ट प्रॉब्लम्स या ऐसी चीजें उनको लगाना जरूरी है किसी को बाहर जाना है उसको दूसरे वैक्सीन लगाना चाहिए तो इस तरह से आप देखो कि आपके बच्चे के कार्ड में क्या क्या बचा हुआ है और उसको पूरा करो पर टीडैप जरूर लगाना और सर्वाइकल कैंसर वैक्सीन दो चीजें जरूर से लगाना थैंक यू सर थैंक यू सो मच नाउ आई वुड लाइक टू आस्क नेक्स्ट क्वेश्चन टू डॉक्टर प्रवीण मित्तल सर व्हाट इज द रोल ऑफ मेडिटेशन इन साइकोलॉजिकल इम्यूनिटी इन चिल्ड्रन you'll have to unmute yourself, sir. सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि मैं एक चाइल्ड स्पेशलिस्ट हूँ मेडिटेशन एक्सपर्ट नहीं हूँ तो उस हिसाब से मैं जो भी बातें करूंगा वो मेडिटेशन के बारे में एज ए एक्सपर्ट ना करके सिर्फ एज ए चाइल्ड स्पेशलिस्ट करूंगा ठीक है सर आपने बोला कि मेडिटेशन क्या है मेडिटेशन एक सबसे सस्ता और सरल उपाय है तनाव मुक्त स्वस्थ एवं सुखी रहने के लिए सबसे सरल उपाय है मेडिटेशन एक बहुत ही सरल एंड सहज विधि है अगर हम आध्यात्मिक दृष्टि से देखें तो ये हमारे को अपने वास्तविक रूप से जानकारी देता है कि हम आखिर में है कौन और हमें जानकारी देने के बाद हमें उस सोर्स के साथ कनेक्ट करता है उस एनर्जी के साथ कनेक्ट करता है जो एनर्जी हमको रेगुलेट कर रही है और एक बार जब हम उस एनर्जी से कनेक्ट हो जाते हैं तो
उसके बाद जिस एनर्जी को हम आध्यात्मिक दृष्टि से परमात्मा कहते हैं, परमात्मा से कनेक्ट हो जाते हैं, तो उसके बाद हम अपनी शक्तियों को पहचानने लगती हैं। जैसे आज की डेट में, आज के परिवेश में देखा जाए तो सभी दूर कोविड का भंवा फैला हुआ है। इस हवा से रुकने के लिए हम अपने अंदर की शक्ति को जागृत कर सकते हैं मेडिटेशन के थ्रू, उससे लड़ सकते हैं मेडिटेशन के थ्रू। और अगर दूसरी दृष्टि में देखा जाए तो मेडिटेशन एक तरह की डिफरेंट प्रक्रिया है जिसमें हम पूरी बॉडी को रिलैक्स करते हैं और एक कंसेंट्रेशन के थ्रू बॉडी पार्ट्स को रिलैक्सेशन करते हैं और अपनी जो अंदर की सोच है उसको सकारात्मक दृष्टि की तरफ ले जाती है। थैंक यू सर। सर और एक क्वेश्चन है, विच आर द एरियाज ऑफ लाइफ इन विच मेडिटेशन कैन बी ऑफ हेल्प। ओके, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है। अगर हम देखें जो हमारे इमोशनल जो डिस्टरबेंसेज हैं, उसमें मन की शक्ति होती है और एक प्राण की शक्ति होती है ना। इन दोनों शक्तियों का बैलेंस रहे तो जीवन सुचारू रूप से नॉर्मल चलते रहता है। अगर मन की शक्ति बढ़ गई हमारी और प्राण की शक्ति कम हो गई, तो मन की शक्ति प्राण की शक्ति यानी जो तन की शक्ति है उसके ऊपर हैवी हो जाएगी। अब एक तरफ आपका मन की शक्ति बढ़ी हुई है और प्राण की शक्ति उस तरह से काम नहीं कर रही है, तो मन में क्या होगा, एक तरह से डिप्रेशन पैदा होगा कि क्योंकि तन की शक्ति इतनी नहीं जिससे मन हमारा उतना काम कर पा रहा था। तो इसलिए मन और तन, प्राण की शक्ति दोनों का सामंजस्य स्थापित करने के लिए मेडिटेशन बहुत ही जरूरी है। और मेडिटेशन के द्वारा साइंटिफिकली ये देखा गया है कि अल्फा वेव्स दिखती हैं। अल्फा वेव्स जो होती हैं वो हमको स्ट्रेस के अगेंस्ट लड़ने में और कामनेस प्रोवाइड करती हैं, जो कि नॉर्मल कंडीशन में बीटा वेव्स प्रोवाइड करती हैं। अब जैसे हमने मेडिटेशन किया तो इमीडिएटली हमारा क्या हुआ, स्ट्रेस रिलीज हुआ। स्ट्रेस रिलीज होने के बाद जब हम मेडिटेशन कर चुके होते हैं तो हमारे पास उस जो स्ट्रेस का कारण है उस स्ट्रेस को दूर करने के पूरा वर्ल्ड खुला हुआ है, पूरा वर्ल्ड खुला हुआ। हमारी जो सोच है वो नकारात्मक दृष्टि से हटके सकारात्मक दृष्टि की तरफ आ जाती है। हमारे लिए खूब सारे ऑप्शंस खुल जाते हैं कि हमारे पास इस कारण से स्ट्रेस हुआ है, इस स्ट्रेस को से दूर करने के लिए हमारे पास ये ऑप्शंस हैं। उन ऑप्शंस में से हम जो अच्छा ऑप्शन है, जो हमारे लिए अच्छा है, हमारे समाज के लिए अच्छा है, वो ऑप्शन हम चूज करते हैं फिर उसको आगे बढ़ते हैं। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो मेडिटेशन तो एक तरह से एक बहुत ही सबके लिए बहुत ही अच्छा है, एक एक बेटर पर्सन बनाता है और बेटर लाइफ क्रिएट करता है एक तरह से। और अगर देखा जाए मेडिटेशन तो जो हमारी लाइफ स्किल्स हैं, हमारी जो जीवन जीने की कला है उसको सिखाता है, जैसे कि किस समय हमें कौन सी कला अपने को काम में लेना है वो सिखाता है। जो लाइफ स्किल्स हैं जैसे प्रॉब्लम सॉल्विंग है, डिसीजन मेकिंग है, क्रिएटिव थिंकिंग है, क्रिटिकल थिंकिंग है। अब कोई प्रॉब्लम आ गई आपके पास, अगर हमने मेडिटेशन किया हो, हमने दिमाग को शांत किया, तो शांत रूप से बैठ के सोच सकते हैं कि इसके लिए हम क्रिएटिवली कैसा करें, इस स्थिति से बाहर आने के लिए क्रिएटिवली कैसा कर सकते हैं। इसी तरह से जो मेडिटेशन है वो मेरे को काफ़ी चीज़ों में हेल्प करता है, हमारी साउंड स्लीप करता है, हमारी जो जैसे मैडम ने अभी बताया कि आपको इम्यूनाइजेशन एज इम्यूनाइजेशन में हेल्प करेगा। अगर इम्यूनाइजेशन ठीक होगा तो हम क्या करेंगे, डिसीजेस की इससे अच्छी तरह लड़ सकते हैं। और आपको हेल्प ही करता है, हैप्पी बनाता है, आपके चारों तरफ का वातावरण को हैप्पी बनाता है, आपकी लाइफ को में एक अलग से आनंद आने लगता है आपको, ठीक है। और जैसे मैडम ने अभी बताया आपको एजिंग, आपकी एजिंग भी कम करता है मेडिटेशन, ठीक है। इसके अलावा आपका कंसंट्रेशन बढ़ाता है, फोकस्ड कंसंट्रेशन करता है, एंजाइटी को रिलीज करता है, आपकी इनसिक्योरिटी को भी कम करता है, आपके मन में जो डर है वो भी कम करता है। अभी कोविड का डर फैला हुआ है सभी दो, ठीक है। अगर हमने मेडिटेशन किया, मुझे मालूम है कि मुझे कोविड किससे होना है, अगर मैं मास्क लगाए हूँ, कोविड के एंट्री का पॉइंट है मुंह है और नाक है, अगर इसको मैं कवर किए हूँ तो मैं फुली प्रोटेक्टेड हूँ। और अगर मैंने हाथ धो लिए हैं बार बार नाक को मुंह को नहीं छूंगा ये मुझे मालूम है तो मैं प्रोटेक्टेड हूँ, तो मेरी सोच सकारात्मक तक की तरफ बढ़ी जाएगी। सर मेडिटेशन करने से पहले कोई खास तैयारी करनी होती है? मेडिटेशन करने से पहले अगर देखा जाए तो पतंजलि योग सूत्र है, उसमें अष्टांग योग है जिसमें यम है, नियम है,
आसन है, प्राणायाम है, प्रत्याहार है, धारणा है, ध्यान है और समाधि है। ये सब ना करके मेरे हिसाब से अगर देखा जाए तो हमें चार चीजें याद रखना चाहिए। इसमें एक तो सबसे पहला था आसन। आसन किसी जो भी आसन आप करते हैं, वज्रासन है, सुखासन है, पद्मासन है, उस आसन में बैठ के कर सकते हैं आसन का। फिर आता है ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज। ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज मतलब आप प्राणायाम कर सकते हैं, अनुलोम विलोम कर सकते हैं, कपालभाति कर सकते हैं, भस्त्रिकासन कर सकते हैं, भ्रामरी कर सकते हैं। फिर आता है अपनी बॉडी को रिलैक्सेशन करना, रिलैक्स करना, पूरी बॉडी को रिलैक्स कर देना। फिर हमको अपने कंसंट्रेट करना, किसी भी चीज को लेके अपन कंसंट्रेट कर सकते हैं, इस तरह से मेडिटेशन में बैठ सकते हैं। फिर अगर देखा जाए तो मेडिटेशन हम किसी भी वक्त कर सकते हैं, और जो टाइम है मेडिटेशन को देने के लिए वो मिनिमम मिनिमम कम से कम को 10 मिनट से लेके आधा घंटा तो जरूर करना चाहिए। जितना फिर भी जितना कर सके, अगर एक साथ पूरा ना कर सके तो हम दो पार्ट में कर सकते हैं, सुबह के टाइम में एट द टाइम आफ्टर वेकिंग और सोते समय जाके कर सकते हैं, है ना। और ओके, एक बात मैं और बोलना चाहूंगा कि आज आज हर व्यक्ति खुश रहना चाहता है, सकारात्मक रहना चाहता है, लेकिन रह नहीं पाता है, लेकिन रह नहीं पाता है। उसका कारण क्या है कि बाहर की परिस्थितियां हमारी स्थितियों के ऊपर हावी हो जाती है। वो बाहर की परिस्थितियां हमारी स्थितियों के ऊपर हावी क्यों होती हैं? क्योंकि हमारे अंदर की मना स्थिति ऐसी नहीं है जो कि बाहर की परिस्थितियों को कंट्रोल कर सके। तो मेडिटेशन के जरिए हम अपनी मन स्थिति को बढ़ाते हैं, उसको कंट्रोल करते हैं, और उसके कंट्रोल करने के बाद अपने बाहर का जितना भी वातावरण है, वो किसी भी तरह का वातावरण हो जाए, हमारी अंदर की स्थितियों के ऊपर कभी भी हावी नहीं हो सकता। तो मेडिटेशन एक जो है एक बेटर पर्सन क्रिएट करता है, बेटर लाइफ क्रिएट बनाता है, और वंस यू मास्टर इन द मेडिटेशन यू विल बी मास्टर ऑफ योर लाइफ एंड योर होल वर्ल्ड। हर आदमी के अंदर एक वर्ल्ड छुपा हुआ है, एक बार मेडिटेशन में पर बेटर हो जाएंगे तो आप उस वर्ल्ड के अंदर बेटर हो जाएंगे, आप अपने लिमिटेशंस को पहचानने लगेंगे। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। अगला सवाल मैं डॉक्टर रश्मि गुप्ता मैडम को पूछना चाहूंगा। मैडम एक सवाल है कि अगर कोई व्यक्ति अकेला रहता है तो उस व्यक्ति को जो अकेलेपन की वजह से जो साइकोलॉजिकल स्ट्रेस होगा वो स्ट्रेस कैसे ओवरकम किया जा सकता है? मैडम आपको अनम्यूट करना होगा मैम खुद को। अकेलापन यदि आप बच्चे के संदर्भ में बोलेंगे तो हम बच्चों को हम चाहते नहीं है कि आप अकेले छोड़ो, बिकॉज है ना स्टडीज है बताया है, कई स्टडीज हुए हैं कि लोनलीनेस की वजह से कई बच्चों में है ना ये इम्यून जो कॉम्प्लेक्सेस होती हैं, साइटोक्रोम्स होती हैं, इंटरल्यूकिन्स होती हैं, ये सब कम हो जाते हैं, तो ये फ्लू के लिए ज्यादा एक्सपोज हो जाते हैं, सारे जो वायरल इन्फेक्शन के लिए ज्यादा हो जाते हैं। बट जो अकेलापन अकेलापन जिसको कहेंगे कि अकेलापन इज बाय चॉइस, यदि आप अकेले क्यों रहना चाहते हैं, आदमी जब अपनी जो संस्कार जो संस्कृति बनाई है, आप यदि आप चूज करते हैं कि आपको अकेले ही रहना है तो आपको उसी हिसाब से अपनी एनवायरमेंट आपने कुछ सोचा होगा ना अकेले रहने के लिए, तो अकेलापन कैसे दूर किया जाए? पहले तो आपको एक पार्टनर चाहिए, दूसरा यदि पार्टनर की जगह कुछ और चाहिए, या तो म्यूजिक है, या तो योगा, या तो आप किसी चीज में किसी काम में इतना इन्वॉल्व हो जाते हो कि आप पार्टनर की जरूरत नहीं। पर फिर भी मैं कहूंगी जो हमारे संस्कार हमारी संस्कृति कहती है आपको अकेला नहीं रहना चाहिए, यू शुड हैव फ्रेंड्स। यदि आपके पास आपका पार्टनर खुद का नहीं है तो यू शुड हैव फ्रेंड्स, फ्रेंड्स होना चाहिए, रिलेटिव यू नो लेट डाउन, आपको कोई आदमी चाहिए जिसमें आप अपने मन की सारी बातें बता सके। तो ये कैसे होगा? ये जो अभी जो नया जो ये ट्रेंड चल गया है कि अकेले सिंगल पेरेंट सिंगल मदर सिंगल फादर वो अडॉप्ट कर लेते हैं, आई डोंट थिंक दिस कल्चर यू नो फाइनली ये जो जितने भी स्टार्स है ना वो बच्चे अडॉप्ट करते हैं और वह खुद देखते हैं, उनके पास पूरे मेट्स की पूरी टीम रहती है, आई डोंट थिंक दैट बॉन्डिंग होता होगा इन लोगों के बीच में। सो आई फील कि समवेयर कि यू शुड हैव फ्रेंड्स, मैंने बच्चों को तो फ्रेंड्स के बीच में ही रखना है, यू शुड हैव फ्रेंड्स एटलीस्ट टू शेयर योर वो, या फिर आपकी हॉबी इतनी मजबूत हो ये है ना आप उसमें अपना मन लगा सकते हो। थैंक यू मैम। और कुछ? अगला सवाल मैं डॉक्टर अशोक बंगा सर से पूछना चाहूंगा। सर थोड़ी देर पहले हमने
वैक्सीन्स की बात की लड़कियों के संदर्भ में. अभी एक सवाल है लड़कों के लिए. सो द क्वेश्चन इज कि 12 साल की उम्र का लड़का है. नाउ ही विल बी लिविंग इन अ हॉस्टल. सो डज ही आल्सो नीड एनी वैक्सीन एट 12 ईयर ओल्ड? या सन, हमारे पास बहुत पेरेंट्स अपने बच्चों को लेके आते हैं इसी कंडीशन में. कोई बच्चा कोटा पढ़ने जा रहा है, कोई बच्चा स्कूल में हॉस्टल में जा रहा है, किसी का पीएमटी में पीईटी में सिलेक्शन हुआ है तो वो अपना कॉलेज ज्वाइन करने जा रहा है. बहुत सारे बच्चे घर को छोड़ के इस एज में एडोलेसेंस पीरियड में जाते हैं और बाहर रहते हैं. अब देखिए इसमें कई इश्यूज हैं. एक तो बच्चा अकेला रहता है, दूसरा हॉस्टल में या ज्यादा क्राउडेड प्लेस में रहता है तो उसके साथ कई सारे उसके हम उम्र बच्चे होते हैं. तीसरी भी बात की वो बाहर का बना हुआ खाना खाना होता है उसे, चाहे वो मैस में खाता है या बाहर होटल में जाके खाता है या टिफिन मंगाता है कुछ भी. तो वो हाइजीन जो घर में मिलती थी वो हम 100% मिलेगी ये मान नहीं सकते. तो हमें इन सिचुएशन से प्रोटेक्ट करने के लिए बच्चे को तैयार करके भेजना है. जो वैक्सीन जो मैंने अभी बात की थी लड़कियों के लिए, वो HPV को छोड़कर बाकी सारे वैक्सीन लड़कों के ऊपर भी लागू होती है सारी बात. और HPV भी अभी हमारे देश में नहीं लेकिन कुछ देशों में लड़कों को भी लगाने लगे हैं. हमारे यहाँ अभी परमिटेड नहीं है और फ्यूचर में वो भी होगा. एक तो TDAP सबको 10 साल पर लगना चाहिए. अब जिसे बाहर जाना है स्पेसिफिकली जो दो तीन कंडीशंस मैंने बताई उसके लिए एक टाइफाइड का वैक्सीन होना जरूरी है. अगर पहले लगा है तो अच्छी बात है, अगर नहीं लगा है तो अभी लगाना है. और पहले बहुत पहले लगा है तो पहले जो वैक्सीन होता था वो पॉलीसेक्राइड वैक्सीन होता था, उसका इफेक्ट 3 साल में ख़त्म हो जाता था और ज़्यादातर पेरेंट्स वो भूल जाते हैं कि हमें रिपीट करना था. अब जो नया वैक्सीन है कंजुगेटेड उसका लॉन्ग टर्म इफेक्ट होता है, वो सिर्फ एक डोज देना है. तो एक वो लगवाइए. एक हेपेटाइटिस ए लगाए कि नहीं लगा वो देखिए, अगर नहीं लगा तो वो लगवाइए. दो चीज़ें ये बहुत ज़रूरी हैं. चिकन पॉक्स इसलिए ज़रूरी है कि वो ऐसे क्लोज कॉन्टैक्ट से अगर एक बच्चे को हॉस्टल में होता है तो बहुत सारे बच्चों को होने लगता है, इसलिए वो नहीं लगा तो उसको लगाइए. ये 3 चीज़ें मेन हैं और बाकी फिर उसका कार्ड देखिए और भी कोई चीज़ बची है. इन्फ्लुएंजा भी लगाना कंपल्सरी नहीं किया गया है लेकिन लगाना चाहिए, बेहतर है जब बच्चा बाहर रहता है, क्योंकि अगर वो वहाँ बीमार होता है तो वहाँ उसको देखने वाला कोई नहीं होता. कई बार उसको घर भेजना भी पॉसिबल नहीं होता. अभी जैसे कोरोना में कोई बच्चा अकेला रह गया है हॉस्टल में, वहाँ उसको कोई देखने वाला नहीं है और ना पेरेंट्स वहाँ जा सकते हैं ना बच्चा घर आ सकता है. तो इस सिचुएशन के लिए उसे तैयार करके भेजिए. थैंक यू सर. सर और एक सवाल था कि कुछ फैमिली में कुत्ता रखते हैं घर पर लोग, तो ऐसे केस में अगर कुत्ते को रैबीज का टीका दिया हुआ है तो क्या घर के लोगों को भी लेना चाहिए? हाँ, ये सवाल बहुत लोग पूछते हैं. एक साइट है जिसमें मैं इस संबंधित उत्तर लिखता हूँ, उसमें बहुत लोग ये सवाल पूछते हैं और बहुत लोग आर्ग्यू करते हैं इस बात के ऊपर कि अगर कुत्ते को टीका लगा हुआ है तो हमें क्यों टीका लगाना है. कारण ये है कि रेबीज हमारे देश में एंडेमिक है, बहुत केसेस होते हैं और 20,000 से ज्यादा डेथ्स होती हैं हर साल हमारे देश में रेबीज से. जो घर में बच्चे, एक तो पहली बात की हमारे यहाँ कई लोग कुत्ते को ऐसे ही ले आते हैं और पाल लेते हैं बिना इसको जाने कि कुत्ते को भी टीके लगाने होते हैं. जो समझदार लोग हैं वो कुत्ते को टीके लगवाते हैं. और कुत्ता जब घर में होता है तो चाटता तो अक्सर कर है, बच्चे होते हैं तो उनके साथ खेलता है, कई बार बच्चा उसके मुंह में उंगली देता है, कभी कई बार कुत्ता उसको हल्का सा काटता है, खरोचता है, ये सब चलता रहता है. तो क्या होता है कि जो वैक्सीन कुत्ते को दिया गया है उससे हम ये प्रिज्यूम करते हैं कि उसको इम्यूनिटी हो गई होगी और उससे आगे रेबीज नहीं होगा. लेकिन क्या होता है कि कभी कभी वैक्सीन इफेक्टिव ना हो, वैक्सीन का कोल्ड स्टोरेज पूरा ना हुआ हो या प्रॉपरली ना लगाई गई हो या टाइम पर ना लगाई गई हो या उसकी कुत्ते की खुद की इम्यूनिटी ऐसी हो कि उसको वैक्सीन से फायदा नहीं हुआ हो, तो ये जज करने का हमारे पास कोई तरीका नहीं होता.
हम सिर्फ यही देख के खुश होते हैं कि हमने टीका लगाया है, तो इतनी सी बात के लिए रिस्क क्यों लेना है जब हम अपने को प्रिवेंटिव वैक्सीन सिर्फ दो डोज लगा के सेव कर सकते हैं हमेशा के लिए, तो क्यों ना लगाना चाहिए। और सेफ्टी इसी में है कि घर में कुत्ता है उसको भी टीके लगवाएं और घर के हर सदस्य को लगवाएं, बच्चे को तो कम से कम जरूर से लगवाएं। थैंक यू सर। अगला सवाल मैं डॉक्टर रश्मि गुप्ता से पूछना चाहूंगा। मैम, ऐसे क्या फूड आइटम्स है जिससे साइकोलॉजिकल इम्यूनिटी इम्प्रूव हो सकती है, और ऐसे अगर फूड आइटम्स है जो खाने से इम्प्रूव होता है, अगर उसको ज्यादा खा लेने से उसके कुछ साइड इफेक्ट्स होते हैं क्या? देखिए, इम्यूनिटी ऐसे स्पेसिफिक जो ये लोग कहते हैं ना, जैसे रामदेव बाबा का अश्वगंधा खा लो, ये सब बैलेंस डाइट होना चाहिए। बैलेंस डाइट शुड बी अकॉर्डिंग टू द टेस्ट ऑफ द पर्सन, है ना। तो ये बहुत बड़ा आप है ना, किसी को खाना है ना क्योंकि इसको खाना चाहिए और आपको स्वाद नहीं अच्छा लगता, आप नहीं खिला सकते। सो जो भी फूड होना चाहिए वो न्यूट्रिशियस होना चाहिए, है ना। न्यूट्रिशियस इन द सेंस कौन से, सारे जितने भी मल्टी विटामिन जिसमें आयरन रहता है, आयरन इज वेरी नेसेसरी फॉर द ब्रेन डेवलपमेंट, एंड देन विटामिन ई डी ई सभी नेसेसरी है। इट शुड माने ये सब बिल्कुल सही क्वांटिटी में दिमाग में माने भोजन के द्वारा जाना चाहिए। आपकी हम लोग कहते हैं, बच्चों को कहते हैं कि थाली में 7 रंग के खाना होना चाहिए, 7 कलर्स ऑफ खाना, जैसे दाल सब्जी टमाटर इस तरह के, और उसमें जो 1/4 पोर्शन है वो रोटी का होना चाहिए, 1/4 पोर्शन उसकी होनी चाहिए सीरियल्स की होनी चाहिए, एंड 1/4 पोर्शन जो है उसमें आप वेजिटेबल्स ले सकते हैं, ठीक है, ये हम बोलते हैं। बट है ना, आप ये नहीं कह सकते हो कि आप ये खाओ आपकी इम्यूनिटी बढ़ जाएगी, जो ये कहते हैं ना अश्वगंधा खा लो और ये गिलोय और ये सब इम्यूनिटी बूस्ट करती है। अब क्योंकि बरसों से चली आ रही है तो हम भी मान लेते हैं, और है तो न्यूट्रिएंट तो है ही ना उसमें, पर आप क्यों नहीं नॉर्मल खाए, आपको जिससे मुझे गिलोय नहीं अच्छा लगता, मैं नहीं खा सकती तो उसको मैं खाऊंगी कि इससे अच्छा तो मैं एक टैबलेट ले लूंगी जिसको निकल लू मैं, यू नो व्हाट। तो इट शुड बी अकॉर्डिंग टू द टेस्ट ऑफ द पर्सन, कोई भी इम्यूनिटी बूस्टर, और आप सब इम्यूनिटी बूस्टर पी के अब हो गया काम आपका, ऐसा नहीं हो सकता। आपको बैलेंस डाइट, जो बैलेंस डाइट तो नहीं कहते आजकल, आपके अकॉर्डिंग टू योर बॉडी द डाइट शुड बी अकॉर्डिंग टू योर बॉडी। थैंक यू मैम। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं डॉक्टर प्रवीण मित्तल से पूछना चाहूंगा। सर, ये जो मेडिटेशन है ये स्ट्रेस में तो यूजफुल है ही, बट जो बाकी डिजीजेस है, फॉर एग्जांपल डायबिटीज या हाइपरटेंशन या और भी अदर डिजीजेस, उसमें भी मेडिटेशन हेल्पफुल होगा? सर अनम्यूट करना होगा सर आपको। बिल्कुल हेल्पफुल होगा मेडिटेशन। देखिए, साइंटिफिकली ये प्रूव हो चुका है कि जब हम मेडिटेशन करते हैं तो उस समय रिलैक्सेशन अवस्था में रहते हैं। जब हम रिलैक्सेशन अवस्था में रहते हैं तो हमारी हार्ट रेट भी कम हो जाती है, रेस्पिरेशन बिल्कुल काम क्वाइट चलता है, तो और पूरी बॉडी रिलैक्स हो जाती है। ये सारी चीज़ें हमारी जो स्ट्रेस लेवल है उसको कम करेंगी। जब स्ट्रेस लेवल कम होगा तो डायबिटीज़ की बीमारी पे भी कम होगी, हाइपरटेंशन भी अपना कम होगा, और ये जो ब्रीदिंग एक्सरसाइज भी कम होगी तो क्या होगा, हमारी जो मेटाबॉलिज्म है वो मेटाबॉलिक प्रोसेस है वो धीरे धीरे नॉर्मल होना चालू हो जाएगी। जब जब नॉर्मल चालू हो जाएगी तो पूरी बॉडी की फिजियोलॉजी नॉर्मल होने लगेगी। जब बॉडी की फिजियोलॉजी नॉर्मल हो गई तो डायबिटीज भी के भी चांसेस कम हो जाएंगे और हाइपरटेंशन के चांसेस भी कम हो जाएंगे। इट इज साइंटिफिकली प्रूव कि मेडिटेशन करने के बाद जो रिलैक्सेशन होता है, हार्ट रेट डाउन होती है, बॉडी का रिलैक्सेशन होता है, मसल्स की रिलैक्सेशन हो जाता है, ये सब हमें हेल्प करती है। थैंक यू सर। सर नेक्स्ट क्वेश्चन डॉक्टर अशोक बंगा जी से पूछना चाहूंगा मैं। सर आजकल काफी सारे बच्चे विदेश जाते हैं पढ़ने के लिए, यूएस यूरोप ऑस्ट्रेलिया, सो क्वेश्चन इज उनके जो पेरेंट्स हैं दे इंसिस्ट ऑन कंप्लीट वैक्सीनेशन ऑफ देयर चिल्ड्रन हु आर गोइंग अब्रॉड फॉर फर्दर स्टडीज। सो व्हाट शुड बी डन एंड व्हाट शुड बी द प्लान ऑफ एक्शन इन सच केसेस? एक्चुअली क्या होता है कि वीसा के लिए जाते हैं तो उनको, और या यूनिवर्सिटी के लिए जब एप्लीकेशन देते हैं तो उनको इम्यूनाइजेशन रिकॉर्ड सबमिट करना होता है। वो रिकॉर्ड लेकर वो डॉक्टर के पास आते हैं, पीडियाट्रिशियन के पास आते हैं कि हमारे बच्चे को ये टीके लगना है,
तो हम उनसे पूछते हैं कि आप पहले वाला रिकॉर्ड दिखाइए, पहले क्या क्या लगे थे, तो इनवेरिएबली वो कार्ड खो चुके होते हैं, उनके पास कोई रिकॉर्ड नहीं होता, और फिर पूरी लिस्ट पूरी करने के लिए समय भी नहीं होता, फिर एक महीना डेढ़ महीने का समय होता है, तो उसमें सब पैनिक करते हैं। उसकी जरूरत इसलिए है, जैसे मैंने बताया बच्चा हॉस्टल में रहेगा जी। अपने देश में अपने आसपास में कहीं रहेगा तो फिर भी हम कुछ व्यवस्था कर सकते हैं, लेकिन बच्चा विदेश गया और वहां जाके कुछ बीमार हो गया तो हम कितने असहाय हो जाएंगे। इसलिए ये समझना बहुत जरूरी है कि बच्चा पूरी तरह से प्रोटेक्टेड हो, इसमें दोनों का हित है। वो यूनिवर्सिटी इसलिए मांगती है, जैसे वो मीजल्स के लिए इंसिस्ट करते हैं, कुछ यूनिवर्सिटीज एमएमआर के लिए और कुछ सिर्फ मीजल्स के लिए, तो अलग अलग यूनिवर्सिटी का अलग अलग प्रोफॉर्मा है। कारण ये है कि उन्होंने अपने देश में मीजल्स को इलिमिनेट कर दिया है। अभी कोई बाहर का व्यक्ति आएगा मीजल्स लेके, कोई आएगा वो वैक्सीनेटेड नहीं है और उससे वहां जाके मीजल्स हो जाएगा तो कितने लोगों में स्प्रेड करेगा, इसलिए वो नहीं चाहते कि उनके यहाँ कोई ऐसा व्यक्ति आए। वो ट्यूबरकुलिन टेस्ट करवा के आए ऐसा चाहते हैं, रीजन वही है कि वो नहीं चाहते कि उनके यहाँ कोई टीबी की बीमारी आके स्प्रेड करे, क्योंकि उनके यहाँ बीसीजी लगता नहीं है और उनके यहाँ बीमारी इतनी होती नहीं है। चिकन पॉक्स के लिए इसीलिए इंसिस्ट करते हैं, और टाइफाइड हेपेटाइटिस ए जैसा मैंने पहले कहा कि वो तो वो सभी जगह के लिए जरूरी है, तो अलग अलग यूनिवर्सिटी अलग अलग परफॉर्मा देती है, वो इंसिस्ट करते हैं और उनके हित में है। कुछ लोग बोलते हैं कि नहीं लगा तो कोई बात नहीं, आप तो इसके ऊपर ये बस साइन हमें तो फॉर्म भर दीजिए ताकि उसका एडमिशन हो जाए, तो हम उन्हें समझाते हैं कि ये फॉर्मेलिटी नहीं है, ये रियल नीड है कि आपको बच्चे को वैक्सीनेट करके प्रोटेक्ट करके भेजना है, ये आपके हित में है। वो बोलते हैं कि वहां पे तो इंश्योरेंस होता है, हमने तो मेडिकल इंश्योरेंस के पैसे दिए हैं, तो कुछ होगा तो वो इलाज करेंगे, लेकिन वो भूल जाते हैं कि वहां इलाज करने की कीमत कितनी है। इंश्योरेंस के बियॉन्ड भी बहुत कुछ होता है, और कई बार वो इलाज करने की कीमत इतनी हो जाएगी जितनी बच्चे के एडमिशन में खर्चा किया है, तो इसलिए जो रिक्वायरमेंट मैंडेटरी है उसको पूरा करना है, वो कोई बहुत कठिन काम नहीं होता। मेनिंजाइटिस वैक्सीन, मीजल्स एमएमआर, चिकन पॉक्स, हेपेटाइटिस ए, मेनली ये वैक्सीन के लिए इंसिस्ट करते हैं, तो हमें करना है, करना चाहिए। दूसरी चीज मैं एक ये सबको कहूंगा जिनके बच्चे अभी छोटे हैं, कि बच्चे का वैक्सीनेशन रिकॉर्ड संभाल कर रखिए, कि आपको नहीं मालूम कि उसकी जरूरत भविष्य में कब पड़ने वाली है, और इस स्टेज पे तो पड़ने वाली है ही, और समय आ रहा है कि हिंदुस्तान में भी जब आप दूसरे कॉलेज में या दूसरे इंस्टीट्यूशन में या अच्छे हॉस्टल में जाएंगे तो वहां भी ये रिक्वायरमेंट होने वाली है, तो वैक्सीनेशन पूरा करिए और उसका रिकॉर्ड संभाल कर रखिए। थैंक यू सर, यहाँ पर सारे क्वेश्चन अभी खत्म होते हैं, मैं डॉक्टर रश्मि गुप्ता से चाहूंगा कि वो कंक्लूडिंग रिमार्क्स दे। देखिए, ये जो सेशन हमने रखा था, असल में ये तो वैसे तो साइंटिफिक टॉपिक है, पर हमने ये मेडिटेशन और इम्यूनाइजेशन इसके लिया था, और हम लोगों को ये समझाना चाहते हैं कि देखिए, स्ट्रेस का मतलब ये नहीं होता, स्ट्रेस से आप बीमार भी पड़ सकते हो, आपको बीमारियां भी हो सकती है, इसीलिए स्ट्रेस की वजह से आपको कोरोना भी हो सकती है, और स्ट्रेस फ्री रहोगे तो आपकी जिंदगी हमेशा खुशहाल रहेगी। आप ये समझिए ना, आपने देखा है कभी कई बार वो ठेले पे चलाते चलाते भी खुश रहता है, और वो इतनी बीमार रहता है, इतने सारे गंदे एनवायरमेंट में रहता है, स्टिल दे आर सर्वाइविंग, हाउ कम? बिकॉज देयर हैप्पीनेस लेवल इज मोर देन अस। हम लोग को जरा सा भी एक्सपोज होंगे हमें इन्फेक्शन हो जाता है, बट दे आर नॉट, बिकॉज दे आर हैप्पी बींग्स, यू नो, दे नो देयर लेवल ऑफ हैप्पीनेस। यदि खुश रहना बहुत जरूरी है, सबको अपने लेवल पे खुश रहना बहुत जरूरी है, चिंता करने से कुछ नहीं होएगा, नहीं तो आप बीमार पड़ जाओगे और कोरोना भी हो जाएगा आपको। डॉक्टर रश्मि, आपसे किसी ने पूछा है कि आप कैसे पहचानेंगे कि बच्चे को स्ट्रेस हो रहा है? आप कैसे देखिए बच्चे का स्ट्रेस होने का, पहले तो अपन को जो अपना बच्चा होता है उसे उसकी हमें कैरेक्टरिस्टिक पहले से ही मालूम रहता है, isn't it? तो हमें ये पता है कि ये बच्चा जो पहले प्लेफुल था बहुत ज्यादा, एकदम शांत रहने लगा है ना? तो ये स्ट्रेस होता है, फिर या फिर है ना, वो हर चीज बहुत अच्छे से आपकी बात मानना शुरू कर देता है। यू नो, दिस स्ट्रेस लीड्स टू सुसाइडल टेंडेंसी, तो ये कुछ रेड फ्लैग साइन होते हैं स्ट्रेस के, जो हमें ध्यान रखना पड़ेगा।
जैसे बच्चा है ना, या तो फिर है ना अपने फ्रेंड्स फ्रेंड्स को है ना अपनी चीजें देना शुरू कर दे, जो बहुत दिल के करीब जो चीजें वो पार्टनरशिप कर दे, या फिर है ना सब भी अपने रिलेटिव्स को फोन करे और वो कहे कि है कि हाय हेलो, जैसे मम्मी पापा को तो फोन करते हैं, मौसी को ही फोन करते हैं, बट थर्ड रिलेशंस को भी टाटा बाबा ही कर रहे हैं, ये सब चीजें आपको ध्यान देना पड़ेगा। और वो बच्चा जो कि पहले पढ़ाई में बहुत अच्छा था, वो एकदम से उसकी ना स्कूल स्कूलास्टिक परफॉर्मेंसेस उसके घटना शुरू हो जाते हैं। तो दीज आर द साइंस ऑफ स्ट्रेस इन द बॉडी। मैं आपके, अगर समय हो तो मैं डॉक्टर यस रजनी सर, के ने जो बात कही ना, इसमें कुछ ऐड करना चाहता हूँ। यस सर, पता नहीं हमारे समाज में इसकी जानकारी है कि नहीं, कि एडोलेसेंट एज में जो बच्चों की डेथ होती है उसके पहला सबसे बड़ा कारण है एक्सीडेंट्स, कोई बीमारी नहीं, एक्सीडेंट्स। और दूसरा बड़ा कारण है सुसाइड और होमिसाइड। तो ज्यादातर लोग सोचते हैं बीमारियों से ऐसा होता होगा, पर ये दोनों चीजें प्रिवेंटेबल हैं। और सुसाइड और होमिसाइड में और इवन एक्सीडेंट्स में भी स्ट्रेस का बहुत बड़ा रोल है। तो घर से निकलता है गुस्सा होके, माँ से लड़के या भाई बहन से लड़के, बाइक पे बैठता है, हेलमेट नहीं लगाता, बहुत तेज चलाता है, और आगे जाके गड़बड़ हो जाती है। तो स्ट्रेस एक बहुत बहुत बड़ा फैक्टर है, वो आदमी उसकी वजह से अपनी जान दे बैठता है। अभी बात कोरोना से शुरू हुई थी, दूसरा सवाल मुझसे किसी ने पूछा था अभी कि कोरोना की बात हो रही है तो आप बीच में वैक्सीन कहाँ ले बैठे। तो इशू ये था कि कोरोना से हम परेशान हैं, उससे हमें जान का डर लगा हुआ है, साइकोलॉजिकली हम परेशान हैं, स्ट्रेस में। ऐसी स्थिति में कोई और स्ट्रेसिंग फैक्टर अगर हो जाता है तो हमारी स्ट्रेस मल्टीप्लाई हो जाती है और फिर उसका इफेक्ट अच्छा नहीं होता। तो वैक्सीनेशन वो चीज है, कहा जाता है कि हेल्थ इंटरवेंशन का सबसे इकोनॉमिक उपाय वैक्सीनेशन है। से आपने एक बार एक वैक्सीन लगा लिया, वो लाइफ लॉन्ग आपको एक चीज से प्रोटेक्ट कर रहा है, ऐसी चीज से जो बीमार होने पर आप लाखों रुपए में ठीक करवा पाते। या रेबीज जैसी चीज है कि आपने दो डोज लगा लिए तो आप वो व्यक्ति कुत्ते पागल कुत्ते के काटने के बाद भी बच गया, उसका जीवन कितना अमूल्य है वो दो वैक्सीन, दो डोज। तो वैक्सीन का रोल कोरोना में इसलिए कि कोरोना से हम बचने का वैक्सीन नहीं है, लेकिन उससे रिलेटेड इतनी और समस्याएं, कम से कम उनसे तो हम बच के रहें, जहां बचना संभव है उससे तो हम बच के रहें, इसलिए वैक्सीन की बात कर रहे हैं और इसीलिए मेडिटेशन की बात कर रहे हैं। थैंक यू सर। डॉक्टर मित्तल, मैं आपके कुछ कंक्लूडिंग रिमार्क्स चाहूंगा। सर अनम्यूट करना होगा। अनम्यूट करना है प्रवीण। डॉक्टर बांगा की बात को ही आगे ले जाना चाहूँ करते हुए कंक्लूड करूंगा कि सर ने बोला, मैडम ने भी बोला कि स्ट्रेस काफी हद तक जिम्मेदार, जिंदगी में इसको इम्यूनिटी को कम करने में काफी तक जिम्मेदार है। अगर इस स्ट्रेस को हम रिलीज करना बहुत जरूरी है, स्ट्रेस को हम रिलीज केवल, हमारे पास सिर्फ एक ही हथियार बचता है कि अपनी पावर को बढ़ाएं। अपनी पावर को बढ़ाना मतलब अपनी सोच को चेंज करें, सकारात्मक सोच बढ़ाएं। जैसे डॉक्टर मांगा ने अभी बोला कि एक्सीडेंट मेन रीजन है ना। तो अगर जैसे मैंने पहले ही बताया आपको कि इमोशनल एक्सीडेंट क्यों कैसे होता है, इमोशनल डिस्टरबेंस के कारण होता है। मनाशक्ति और प्राणाशक्ति, प्राणाशक्ति अगर आपकी ज्यादा है, मनाशक्ति कंट्रोल नहीं है, मन का आपके ऊपर तन के ऊपर कंट्रोल नहीं है और आप स्पीड लिए जा रहे हो, आपकी स्पीड पे कंट्रोल नहीं, तो आगे क्या होगा, आगे क्या होगा, आगे आपका एक्सीडेंट ही होना है। तो मेडिटेशन तो एक बहुत ही जरूरी है, सुंदर और सरल उपाय है जिससे हम अपने आप को तो सुरक्षित ही रख सकते हैं, साथ में पूरे वर्ल्ड को भी सुरक्षित रख सकते हैं, पूरे वर्ल्ड को शांत रख सकते हैं, पूरे संसार को शांत रख सकते हैं। डॉक्टर प्रवीण, ये मेडिटेशन क्या सिर्फ सिर्फ योगासन है, या किसी के पास 5 मिनट का समय या 10 मिनट का समय है और वो ऑफिस में है या स्कूल में बीच में इंटरवल होता है उस टाइम में है, तो
तो भी क्या उसको मेडिटेशन कर सकता है कोई? मेडिटेशन के लिए ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि आपका कोई फिक्स रूल हो, आप जब भी चाहें तब भी मेडिटेशन कर सकते हैं, आप खड़े होकर भी मेडिटेशन कर सकते हैं, अगर वॉक पे जा रहे हैं उस वक्त भी मेडिटेशन कर सकते हैं। मेडिटेशन एक सिर्फ ये प्रक्रिया है, अपनी बॉडी को रिलैक्स करना है, दिमाग के में जितने भी ख्याल आ रहे हैं उनको केंद्रित करना है। मैं तो ये कहना चाहूंगा कि मेडिटेशन जो क्रिया है वो थॉट्स को कंट्रोल करने की क्रिया नहीं है, ये वो क्रिया है जो थॉट्स आपको कंट्रोल ना कर ले। आपके थॉट्स क्या होता है कि आपके जो थॉट्स हैं वो आपको कंट्रोल करते हैं। तो ये कहीं भी किया जा सकता है, जैसे आप समुद्र किनारे बैठे हैं वहां से भी कहीं भी किया जा सकता है, बिल्कुल कर सकते हैं। और ऐड करने करने तो बहुत ही अच्छी जगह है कि है ना, ये जो जो बच्चे होते हैं ना एडोलेसेंट एज, इनका ब्रेन होता है वो उसमें एक मिड ब्रेन होती है अमिगडाला, वो जो पोर्शन होता है वो पहले डेवलप हो जाती है, ठीक है ना। और जो ब्रेन जो होता है ना फ्रंटल बोन ब्रेन, जो कि जिसका काम होता है रैशनल, एक होता है अमिगडाला होता है इमोशनल थिंकिंग की सेंटर होती है, और जो फ्रंट ब्रेन होता है जो फ्रंटल कॉर्टेक्स है वो रैशनल थिंकिंग की होती है। तो एडोलेसेंट फेज में क्या होता है कि इमोशनल वाली चीज तो रहती है, मतलब वो कहते हैं कि हमें गाड़ी चलाना है या हमें ये बनना है या हमें पिक्चर देखने जाना है ना, कल एग्जाम है, तो उस पर कंट्रोल नहीं रहता है, दिमाग के फ्रंटल लोब की कंट्रोल नहीं रहता, इसीलिए वो गलत दिशा में चले जाते हैं। ये उनका गलती नहीं है, हमें उस स्टेज पे जब एडोलेसेंट फेज होता है तभी हमको उनको समझाना होता है कि भाई आप रैश ड्राइविंग ना करो, है ना, आप मेडिटेशन करना सीखो, बिकॉज ये हार्ट चिप सा है ना ब्रेन में फिक्स हो जाता है विच यू कैरी लाइफ लॉन्ग। यदि आपने स्मोकिंग यदि आपने शुरू कर दी ना एडोलेसेंट एज में, तो ये आदत बड़ी मुश्किल से जाने वाली है, क्योंकि सारा जो हार्ड डिस्क में जो ड्राइव्स लगते हैं ना वो एडोलेसेंट फेज में लगते हैं। तो फिर इसीलिए हम लोग कहते हैं एडोलेसेंट को आप अपने एडोलेसेंट को संभाल के रखो, यदि आपने उनको सही रास्ता दिखा दिया ना तो आपका फ्यूचर सेफ है, बिकॉज मुझे मिट्टी सा रहता है, कच्ची मिट्टी सी रहती है। इसके लिए मुझे लगता है कि मेडिटेशन सिर्फ बच्चे को शुरुआत कराएं नहीं, ये हम पूरी फैमिली एक साथ बैठ के करें, तो उसके संस्कार में आएगा, उसको लगेगा कि जीवन का एक भाग है ये, जीवन रोजमर्रा की एक चीज है, प्रक्रिया जो हमें करनी चाहिए। और अगर बच्चा खुश दिखेगा तो पेरेंट्स भी खुश दिखेंगे, बच्चे को स्ट्रेस नहीं होगा तो पेरेंट्स को भी अच्छा लगेगा, फैमिली में इंटरनली स्ट्रेस नहीं होगा तो वो बाहर की चीजें बाहर के स्ट्रेसेस को बेहतर तरीके से फेस कर सकेंगे। और शारीरिक मजबूती और मानसिक मजबूती दोनों चाहिए आज के समय में और हर समय में। जी हां सर, यस जी हां सर, थैंक यू सर। हां, एक मैं बुद्धिस्ट कोट के साथ कंक्लूड करना चाहूंगा। मेडिटेशन ब्रिंग्स विजडम, मेडिटेशन ब्रिंग्स विजडम, लैक ऑफ मेडिटेशन लीव्स इग्नोरेंस। Know well what lead you forward and what hold you back and choose the path that leads you wisdom. बहुत बढ़िया बात की सर आपने, थैंक यू सो मच, थैंक यू सर, थैंक यू डॉक्टर रश्मि गुप्ता फॉर योर टॉक ऑन इम्यूनिटी, साइकोलॉजिकल इम्यूनिटी इन चिल्ड्रेन, थैंक यू डॉक्टर अशोक बंगा फॉर योर knowledge you have shared with us on vaccines, and thank you Dr. Praveen Mittal for sharing the importance of meditation in day-to-day life and collectively how we can improve the immunity in today's era and what are the advantages, how a complete family can come together, hum sab ek saath milkar meditation ko apne jeevan mein kaise include kar sakte hain, wo sab aaj aapne humko uska importance bataya, uske liye bahut bahut dhanyawad। एट द एंड ब्रिंटन फार्मास्यूटिकल्स की तरफ से हम हमारा ये सौभाग्य समझते कि आप सब लोग आज हमारे साथ थे, हमारे साथ इतनी अच्छी बातें और ज्ञान भरी बातें की हम लोगों के साथ। ब्रिंटन फार्मास्यूटिकल्स की तरफ से मैं बहुत बहुत आभारी हूँ आप लोगों का, थैंक यू सो मच, थैंक यू टू ऑल द व्यूअर्स हु वर प्रेजेंट देयर ऑन फेसबुक वॉचिंग अस टूडे, इट वॉज रियली प्लेजर टू हैव यू ऑल एंड स्पेरिंग योर प्रेशियस टाइम विद अस, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, thank you Brinton also।